किसी भी पेशेंट का जब हम सर्वाइकोथोरेसिस जंक्शन पे कायरोप्रैक्टिक टेक्निक यूज़ करते हैं तो हमें सबसे पहले ये ध्यान रखना है कि अब जैसे ये पेशेंट है, इनकी हमने गर्दन जैसे थोड़ी सी मूव की है, उसके साथ इनका पूरा थोरेसिस रीजन ऊपर उठ रहा है। इसका मतलब सर्वाइकोथोरेसिस रीजन पे या सर्वाइकल वर्टिब्रा पे मल्टीपल ओस्टियोफाइट फॉर्मेशन है और वो एनाटॉमिकल बैरियर बन चुके हैं। इट मे बी केस ऑफ एनक्लाइजिंग स्पॉन्डिलाइटिस और मल्टीपल ओस्टियोफाइट फॉर्मेशन। इस चीज़ पे हमने खास ध्यान रखना है कि जैसे ही आप मूव करोगे हेड को, अगर थोरेसिस पार्ट उठ रहा है या मूवमेंट नहीं है तो आपने इसको कायरोप्रैक्टिक टेक्निक से जरक नहीं देना है और ऐसे एडजस्ट नहीं करना है। ऐसे करने पे आप यहाँ पे इंजरी क्रिएट कर सकते हो। ऐसे केस में कायरोप्रैक्टिक टेक्निक यूज़ करने के बजाय आप ऑस्टियोपैथी टेक्निक से जेंटल मोबिलाइजेशन कर सकते हैं।